रुकना नहीं है, सीधा अंदर जाना है, रुकना नहीं। सवाल टाइम हो रहा है, थोड़ा सा समय रहेगा। बहुत अच्छे सवाल, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। और लंबा करो, पीछे वाला लंबा करो सवाल, और सवाल झटके से। लास्ट थोड़ा सा समय रह गया। मैं रुक लिया ना, मैं रुक लिया। चलो ओके, बहुत अच्छे, चलो बहुत बढ़िया, बहुत जोश के साथ। 6 नंबर